हेलो दोस्तों, वेलकम है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हेल्थ एडवाइस में। तो आज की हेल्थ एडवाइस में है छींक आना यानी स्नीजिंग के बारे में एक महत्वपूर्ण जानकारी। तो दोस्तों, कुछ लोग समझते हैं कि छींक आना एक अशुभ काम होता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि छींक आना शरीर के लिए कितना लाभकारी होता है? साइंस के अनुसार जब हमें छींक आती है तो हमारी नाक के अंदर से सारे बैक्टीरिया बाहर निकल जाते हैं और हमारी श्वास नली साफ और क्लीन हो जाती है और हमारा पूरा शरीर वायरस से पाक हो जाता है।